हेलो गाइस, देखो आज हम खांसी जुकाम बुखार के लिए देसी काढ़ा खुद हाथों से तैयार कर रहे हैं। ये देखो डाला हमने, चाय पत्ती डाला है, नमक डाला है, अजवाइन डाली है। अभी देखिए दूध डाला है। देखो अब इसमें से काढ़ा बन जाएगा। देसी काढ़ा बोलते हैं जिसको, दवाई से भी बढ़िया इसका असर है। देखो अभी इसको हम तैयार कर दिया है। अभी खाने के पीने के लिए इसको, जब इसको बॉयल हो जाए अच्छी तरह से, कट जाए, इसको हम पी लेंगे। और जो खांसी जुकाम है, गाढ़ी से गाढ़ी खांसी है, इससे ठीक हो जाएगी। इसको पियो ताकि इसको जानो, और हमारे को कमेंट और लाइक कीजिए ताकि इससे बढ़िया